हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंजेस सेट कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो क्लास ज़रूर देखना है। बहुत सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंजेस सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। आपको यहाँ पर साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन का। आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन रिंगटोन पे क्लिक करना है। नोटिफिकेशन रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारी रिंगटोन देखने को मिल जाती है। जो भी आप सेट करना चाहते हैं आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं इस तरह से। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।